अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज आपको बताऊंगा 2GR इंजन लेक्सिस। आप देख सकते हैं इस पर हमने लेक्सिस का इंजन खोला हुआ है। ये गाड़ी पर खटकाई हुई है और ये आप देख रहे हैं, ये राइट हैंड साइड का हेड है। इसको हमने इसकी जो ये टाइमिंग गिरानी आप देख सकते हैं। इसको ये पीछे ना एक को 2 निशान दिए हुए हैं, एक को 1, और इधर भी ये 2 हैं और एक इधर है। राइट साइड का जो हेड है उसको आप एक वाले निशान पे सेट करेंगे टाइम पे। इधर आप देख रहे हैं एक निशान नज़र आ रहा है और ये बाहर की तरफ भी एक निशान नज़र आ रहा है। और इसका हम लगाने जा रहे हैं, लगाने का भी आसान तरीका आपको बताते हैं। और सबसे पहले आपने इसकी चेन इधर बाहर डालनी है, जो इसकी बड़ी बाहर वाली चेन। आप देख रहे हैं इसको, ये जो बाहर वाली बड़ी चेन है इसको भी ये वाली इसके सामने इसको सेट करना है। जो ये पीछे एक निशान है इसको छोटी चेन भी इधर सेट की है और इसके सामने बिल्कुल अपोजिट ये बाहर वाला भी इसका निशान सेट किया। और ये लगाने का जो आसान तरीका है, इसको आप पहले लगा लें क्योंकि बाद में ये लगता नहीं है। मेरी वीडियो में आज आप देख सकते हैं इसको हमने इसको लगा लिया है। इसको ये वाले जो लाइन है ना इसकी सेंटर वाली बड़ी लाइन के आगे इसको इधर सेट करना है। ये इनटेक के में और आप देख रहे हैं कि इधर इसको इसी के ही सामने आ रहा है ये निशान, ठीक हो गया। और ये सिदार डाल के इसकी हमने गरारी बिठाई है। और ये आप देख सकते हैं ये राइट हैंड साइड का हेड है। आप देख रहे हैं ये लेफ़्ट हैंड साइड का हेड है और आप देख रहे हैं इसको इस तरफ 2 वाले निशानों पे इसको सेट करना है। ये जो 2 निशान छोटे छोटे दिए हुए हैं इस पे सेट करना है। ये इनटेक की गरारी है और उस लेफ़्ट हैंड साइड को एक पे सेट करना होता है। इधर लेफ़्ट हैंड साइड हेड को 2 निशान पे सेट करना। आप देख रहे हैं ये इधर 2 लाइनें हैं और इसके सामने इसको एक सेट करना है। और ये 2 डॉट हैं, इसके सामने इसको सेट करना है। और आप देख रहे हैं इस तरह। और साथ ही आप इसको ये बड़ी चैन को भी लगा लेंगे तो आपको आसानी हो जाएगी लगाने में, इसको बिठाने में। आप देख रहे हैं इसकी चैन हमने साथ ही चढ़ा ली है, आगे वाली बड़ी चैन भी। और आप देख सकते हैं इसका ये जो निशान है इसके सामने पीछे वाले के साथ सामने होना चाहिए ये। और ये जो 2 निशान है ये बिल्कुल आमने सामने होने चाहिए। और इसको ये देखें आप 3 वाले निशान में सेट किया है और इधर ये 2 लाइनों में हमने सेट किया है। इधर वाला निशान इधर ये देख रहे हैं इधर। और इसका ये वाला जो जस्टर है चैन का ये पहले बिठा लें, ये लगाने में आसानी हो जाएगी आपको। आप देख सकते हैं इस तरह इसको लगा रहे हैं। आप देख सकते हैं ये अभी राइट हैंड साइड का हेड है इसकी। ये देख रहे हैं अब इसके बैरंग दोनों अंदर की तरफ हैं और इसका ये निशान एक और ये वाला निशान एक लाइन पे सेट किया हमने अंदर से भी और बाहर से भी। और इसका जो ये अंदर लगा है इसके सामने बिल्कुल इसको होना चाहिए। ये देख रहे हैं एक लाइन पे सेट किया हुआ है इसको। ये अब निशान इसका भी देख रहे हैं इसको गरारी को बिल्कुल इसके सामने। और ये इसी तरह हमने ये इधर वाला जो है सेट किया है, 2 लाइनों पे सेट किया है। ये देख रहे हैं
ये इधर के भी 2 लाइनों पे सेट किया, इसके वो अंदर आ गए, ठीक हो गया। और इस साइड का आप देख रहे हैं निशान, ये तीर वाले निशान में आना चाहिए इधर का। और ये टाइमिंग प्लेट की आप पोजीशन देख सकते हैं। और ये क्रैंक मार्क्स है, ये वाले निशान के बिल्कुल सामने आना चाहिए।